ये गरम ही खाना है, ठंडा नहीं करना है। गरम रहेगा तो बहुत ज़्यादा फायदा करेगा खा। और उसी तरह से नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रतापगढ़ फिटनेस। मैं राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, जैसे ठंडी सर्दी के सीजन में हमें खांसी या बलगम निकलता हो, उस समय हमें अमरूद खाना चाहिए। आप देख पाएंगे अमरूद जो है, इसे खा रहे हैं तो हमें किस तरह से खाना है और कैसा अमरूद होना चाहिए, सब कुछ आपको बताऊंगा। तो हमें जो है सर्दी खांसी की शिकायत हो गई है, तो डॉक्टर भी बोलते हैं कि अमरूद जो है ये देसी इलाज में आता है। जब भी अमरूद हमें खाना है तो भून कर खाना है, और अमरूद पका हुआ नहीं होना चाहिए। अमरूद हमेशा जो है अध कच्चा होना चाहिए, यानी कच्चा अध कच्चा। पूरा पका हुआ अमरूद नहीं होना चाहिए, अध कच्चा अमरूद को भून लेना है। भूनने के बाद हल्का गुनगुना ही खाना है, बिल्कुल ठंडा करके नहीं खाना है। फिर जब इसे खाएंगे तो आपके अंदर जाएगा, तो जो भी खांसी कफ है ये आपको नहीं होने देगा और पूरी तरह से आराम हो जाएगा। देखिए, जैसे ये अमरूद है, तो इसमें ये हम गरम कर लिए हैं, तो इसमें हल्का नमक डाल देना है, सफ़ेद नमक। और इसी को जो है हमें ये गरम ही खाना है, ठंडा नहीं करना है। गरम रहेगा तो बहुत ज़्यादा फायदा करेगा खांसी में, जुकाम में, सर्दी में। अब इसका जो है गरम गरम आपके अंदर जाएगा। और इसी तरह इसमें नमक मिला देना है बीच बीच में, और इसे खा लेना है। अमरूद है। और इसे कभी भी शाम के समय कच्चा नहीं खाना है, या रात में, या खाने के बाद पानी नहीं पीना है। तो इससे भी सर्दी ठीक होता है भूनकर खाने के बाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और आप भी इस्तेमाल करें।